हाय एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब। और शाम के 5:21 या 22 हो चुके हैं और मैंने सुबह से कोई वीडियो शुरू नहीं किया क्योंकि आज मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है। रात से बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है और गले में थोड़ी सी दुखन भी है। इसी वजह से फिर मैंने सुबह से कोई वीडियो शुरू नहीं किया। फिर अब सोचा कि चलो वीडियो तो शुरू करना ही है, चाहे शाम को करें या सुबह को करें। तो चलिए, अभी मैंने अपनी वीडियो की शुरुआत कर दी है। और इनकी भी ना काफ़ी तबीयत ख़राब हो रखी है। उस दिन ये 3-4 दिन पहले ये चंडीगढ़ गए थे दवाई लेने के लिए, तो उस दिन से ही इनकी तबीयत जो है बिगड़ गई है। रास्ते में कहीं खाना खाया ना, खाना क्या, मौसम की वजह से भी ये चेंज हो रहा है। और वहाँ पे खाना खाया तो पता नहीं उसकी वजह से गला काफ़ी ख़राब हो गया है। दवाई लेकर आए हैं, गरारे किए हैं, उसके बाद भी कुछ आराम नहीं लग रहा है। अभी दवाई ले रहे हैं, कल रात को दवाई लेकर आए हैं। अब देखते हैं कि आराम होता है नहीं होता है, हो जाएगा धीरे धीरे। वैसे मौसम का भी चेंज हो रहा है। मुझे भी कल रात से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है, पूरी रात मैं सो नहीं पाई। यहाँ पे गले में काफ़ी दर्द भी हुआ और खांसी जो थी वो भी हो रही है काफ़ी ज़्यादा। तो फिर उसकी वजह से मुझे सुबह मतलब आँख लेट खुली। लेट भी क्या, मतलब सुबह मैं थोड़ा लेट ही उठी क्योंकि रात को जब लेट सोना होगा तो सुबह भी लेट ही उठा जाएगा। और पूरी रात नींद नहीं आई। फिर जब आज उसका पेपर भी था, आशु का, तो फोन आ गया है। पहले मैं बात कर लेती हूँ, उसके बाद आपसे बात करूंगी। नहीं सोना, अभी नहीं निकालते, नहीं नहीं निकालते। देखो सब देख रही हैं, सब गुस्सा करेंगे आपको। ये कहेंगे कि हाँ शिवी गंदी बच्ची हो गई है ना। सब क्या बोलेंगे आपको, किसी भी गंदी बच्ची हो गई है ना, बोलेंगे ना, बोलेंगे ना आपको शिवी गंदी बच्ची हो गई। अरे ये देखिए, रात इसने ये वाले कपड़े पहने और अब कह रही है कि इसको निकालो। इसकी मर्जी है कि जब इसको ये पहनने हैं तो ये पहनते हैं। बच्चे आजकल अपनी मर्जी से कपड़े पहनते हैं। तो पहले मैं इसके कपड़े चेंज कर देती हूँ। तो ये देखिए, शिवी ने चेंज कर लिया है, सोनम मोना ने चेंज कर लिया है। तो आज मैं ना आप लोगों को कपड़े दिखाने वाली थी, लेकिन उससे पहले मैं आपके सामने एक नाम लेना चाहती हूँ। मेरी एक सब्सक्राइबर है सरिता, तो बहुत अच्छी सब्सक्राइबर है, बहुत प्यारी सब्सक्राइबर है। तो मुझे ऐसे ही सब्सक्राइबर्स की बहुत ज़रूरत है। तो सरिता जी, आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत। सरिता जी, बहुत बहुत धन्यवाद है आपका कि आप मेरे चैनल पर आए। तो और वो चाहती थी कि मैं उनका नाम लूँ यहाँ पे वीडियो में। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी वो वाले कपड़े। मैंने जो कल कहा था कि मेरे बहुत सारे कपड़े कटिंग करे हुए रखे हैं और कुछ मेरे सूट जो है वो बिना कटिंग के रखे हैं। एक ही सूट है, 1-2 सूट है जो मेरे बिना कटिंग के रखे हैं, तो उनको भी मुझे सिलाई करना है। सिलाई करने का तो पता नहीं, लेकिन आप लोगों को दिखाती हूँ, फिर उसके बाद देखूंगी कि कब सिलाई होगी। और और बच्चे आजकल मर्जी के हो गए हैं, जब उनका मन करता है तब कपड़े चेंज करते हैं। और इसको ना, इसके ना 3-4 फ्रॉक थे जो मतलब बहुत प्यारे प्यारे फ्रॉक हैं, वो बिल्कुल भी नहीं पहनती। बच्चों की मर्जी हो गई है कि जो कपड़े उनको पहनने हैं तो बस वही पहनने हैं, मम्मी पापा की मर्जी से नहीं पहनने हैं। और फिर मैं भी इसकी ज़्यादा वो नहीं करती। मैंने सोचा कि चलो पहना देती हूँ, बच्चे आराम से पहन ले, रोए ना, तो वही ठीक है, वरना रोते हुए बच्चे फिर अच्छे नहीं लगते। तो चलिए, मैं अभी मेरा गला काफ़ी ख़राब हो रखा है, सॉरी फ्रेंड्स। और अभी मैं तो चलिए अभी शुरू कर लेते हैं कपड़े दिखाना। तो मैं दिखाती हूँ आपको। सबसे पहले मैं वो सूट दिखाऊंगी। देखिए, सारे कपड़े इसने फैला के डाल दिए। तो सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ ये वाला सूट जो मेरी सास ने मुझे दिया है, करवा चौथ पे दिया था, और उस दिन से मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाई थी। ये देखिए, ये कुर्ता है और नीचे से बंद है,
ये वाली कुर्ती, ये देखिए, इसमें चाक नहीं है, जो बोलते हैं साइडों में जो होते हैं वो, ये चारों तरफ से बंद है। और ये इसका डिजाइन है। ये सूट सर्दी का है, लेकिन अब तो मैंने नहीं निकाला इसको, क्योंकि सर्दियां अब मोस्टली जा ही चुकी हैं। इतनी सर्दी नहीं रही कि मैं अब गर्म कपड़े पहनूं, तो ये अगले साल ही निकालूंगी मैं, मतलब अगली सर्दी में ही निकालूंगी। और ये है इसकी पैंट, ये देखिए, ये वाली। और इसकी स्टोल थी साथ में, तो एक कुर्ता मैं ये लेकर आई थी। ये मुझे काफी अच्छे रेट में मिला। ये देखिए, पीछे हो बेटा शिवी, पीछे हो जाओ, आप दिखाओगे। ये देखिए, और ये मुझे काफी अच्छा लगा। इधर आओ बेटे, इधर हो जाओ, दिखा दूं मैं। और ये ना मुझे काफी अच्छा लगा, इसका कलर भी काफी अच्छा लगा। आप बताना कि आपको कैसा लगा इसका कलर, कंट्रास्ट। और ये ना बिल्कुल कम रेट में, मतलब एकदम अफोर्डेबल रेट में मिला। ये सिर्फ 400 रुपये का मिला मुझे, और मुझे बहुत अच्छा लगा ये। एक मिनट बेटे, एक मिनट। और एक सूट ये है मेरा, सूट एक मिनट, साइड में हो जाओ आप, साइड में हो जाओ। उनको दिखाने दो ना। नहीं दिखाना, नहीं, सबको दिखाएंगे, सबको दिखाएंगे। अच्छा, ये देखिए, तो एक सूट ये है, ये मुझे दिया था सोनिया ने। सोनिया का आपको पता ही है, मेरी देवरानी का नाम है। उसने मुझे दिया था, वो संक्रांत होती है ना, तो उस टाइम पे दिया था। ये कमीज है, और ये इसकी स्टोल है, और ये इसकी सलवार का कपड़ा है, प्लेन है पूरा। तो यहाँ पर मेरा फ़ोन आ गया था, तो मैं बस साथ साथ बातें करने लगी और साथ साथ वीडियो बना रही थी। तो एक सूट ये है जो आया है मेरे सिमधाने से, या फिर मेरी ननंद के यहाँ से, कहीं से भी लगा सकते हैं, क्योंकि हमारे वहाँ पे एक साथ 2 रिश्ते हैं, सिमधाना भी है और ननंद की ससुराल भी है। तो ये सूट आप लोग देखिए, बताइए आपको कैसा लगा। और ये है इसकी सलवार का कपड़ा। कमीज मैंने आपको पहले दिखा दिया है। ये है दुपट्टा इसका, ये मैं खोल के नहीं दिखा पाई आपको, क्योंकि उस टाइम फोन आया हुआ था। ये वाला सूट है एक मेरा, जो कटिंग किया हुआ रखा है। ये देखिए, मैंने कटिंग किया हुआ रखा है, ये देखिए। ये इसके कंधे हैं, बाजू की कटिंग है जो होती है, ये देखिए। हाथ हटाओ बेटा, देखने दो। ये देखिए, ये मुझे मिला था मेरे घर से। मेरी भतीजी की शादी थी 10 मार्च की, तो उस टाइम वहाँ से भाभी ने दिया था मुझे ये। शादी में जैसे हमारे यहाँ ऐसे होता है कि बुआ या बहन कोई भी जाती है तो उनको कपड़े वगैरह दिए जाते हैं, हमारे में ये होता है। तो ये इसकी बाजू है, सब कटिंग करके रखे हुए हैं मैंने। ये इसकी दूसरी बाजू है, ये देखिए। और इसकी सलवार बिल्कुल प्लेन है, ये देखिए, बिल्कुल प्लेन। और ये काफ़ी टाइम से ऐसे ही कटिंग करे हुए पड़े हैं, आपको बताया ही था मैंने। तो दूसरा सूट मैं दिखाती हूँ, ये देखिए। छोटो बेटा, ये देखिए।
ये पूरा गोल्डन कलर है। इसकी पजामी भी है, जो सलवार है वो भी गोल्डन कलर की है, पूरी की पूरी। पूरा मतलब जो सूट है वो पूरा गोल्डन ही कलर का है। और ये पहले वाला जो था वो पूरा का पूरा कॉफी कलर का है, कंट्रास्ट में नहीं है। और एक ये कुर्ती है, कुर्ती नहीं है, पूरा सूट ही है। इसकी मैंने एंकल पजामी की है। ये देखिए, एक ये वाला सूट है। ये हमारा भात में आया था। हमारे यहाँ भात में जो कपड़े आते हैं बहनों के, नंदों के, तो उस तरीके से आया था। और इसकी रेड पजामी बनाई है मैंने, रेड ही था इसके नीचे कपड़ा, तो मैंने एंकल पजामी बनाई है। ये देखिए, ये देखिए, आपको दिखाएगी अच्छे से। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी मैं मिलूंगी आपको थोड़ी देर में। अभी जाना है किचन में, क्योंकि ये खाना बनाने का टाइम हो गया है। और देखते हैं क्या बनाना है। अभी सोच रही हूँ मैं शिमला मिर्च बना लूँ, क्योंकि शिमला मिर्च मेरे पास 3 कलर की रखी हुई है, एक रेड वाली, एक येलो वाली और एक ग्रीन वाली। और येलो और रेड वाली तो मैं पहली बार लेकर आई हूँ, ग्रीन वाली पहले भी बहुत बार बनाई हुई है। और ये दोनों मैं सोच रही हूँ कि हाफ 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 तीनों को मिक्स करके बनाऊँ। और इनमें डालूंगी मैं प्याज। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाती हूँ मैं। तो यहाँ पे मेरा सारा काम हो चुका है, खाना पीना हो चुका है, और बस दूध का काम रह गया है, वो करूँगी अभी। और आज मैंने शिमला मिर्च की सब्ज़ी नहीं बनाई, मैंने बनाई सिंपल मसूर की दाल, मसरी की दाल, हमारे यहाँ मसरी की दाल बोलते हैं। हाँ बेटे। और बस अभी वो दूध का काम करने जा रही थी। शिमला मिर्च की सब्ज़ी मैंने इसलिए नहीं बनाई, शिमला मिर्च की सब्ज़ी मैंने इसलिए नहीं बनाई क्योंकि इनका भी गला ख़राब है 2 दिन से, और मेरे भी गले में दिक्कत हो रही है, खांसी हो रही है ज़्यादा, तो इसलिए मैंने नहीं बनाई शिमला मिर्च की सब्ज़ी। कहते हैं ना मरीजों वाला खाना, तो बस वही बात है। तो मसूरी की दाल, वैसे तो मूंग की दाल अच्छी रहती थी, लेकिन मूंग की दाल कोई खाएगा नहीं, मेरे घर में कोई भी नहीं खाता, तो इसलिए मैंने मसूरी की दाल बना, रंग वाली मसूरी की दाल वो वाली बना ली थी। और बस उसी से सबने खाना खा लिया, क्योंकि मौसम भी काफ़ी ख़राब हो गया है, तो इसलिए मैं दूध में थोड़ी सी हल्दी डाल लूँगी। ये देखिए, मैंने अपना ये दूध रख लिया है यहाँ पे, ये गर्म होने के लिए। अभी गैस चलानी रह गई, बस गैस चला दूँगी मैं और दूध को गर्म कर लूँगी। और इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी डाल लूँगी, ताकि ये खांसी में हमारे आराम करे, क्योंकि हल्दी डाला हुआ दूध काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगर हम नॉर्मल भी, हमें कोई दिक्कत भी नहीं है, तो भी हमें हल्की सी हल्दी दूध में डाल लेनी चाहिए, वो हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। और दूध में हल्दी डालने से, अगर आप फिक्का दूध भी लेते हैं, ज़्यादा मीठे वाला दूध तो लेना भी नहीं चाहिए, अगर आप हल्का फिक्का दूध भी लेते हैं तो भी हल्दी डाल लेनी चाहिए। थोड़ी सी हल्दी अगर आप दूध में डाल लेते हैं तो काफ़ी अच्छा रहता है, और दूध पौष्टिक भी हो जाता है, काफ़ी ठीक रहता है दूध। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी मैं दूध कर लेती हूँ, दूध में थोड़ी सी हल्दी डाल लेती हूँ। और ये मैंने गैस तेज़ कर दी है, इसमें मैं पका लूँगी इसको, हल्दी को मैं अच्छे से इसमें पका लूँगी। आप चाहे तो वैसे भी डाल के पी सकते हैं दूध में, वो भी ठीक रहती है, लेकिन अगर पका लेंगे तो और भी अच्छा। और फ्रेंड्स, अगर आपकी खांसी ज़्यादा बढ़ गई है, ज़्यादा खांसी हो आपको, तो खांसी की ज़्यादा दिक्कत हो, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि ऐसे ही फिक्का दूध लेके, फिक्का या मीठा जैसा भी आपको लेना है वो वाला दूध लेके, उसके साथ आप आधा चम्मच हल्दी का ले लीजिए दूध के साथ। रात के टाइम में आधा चम्मच हल्दी का लेकर उसको दूध के साथ ले लीजिए और सो जाइए। ये काम आप रात में कर लीजिए, और इससे भी आपकी खांसी में काफ़ी ज़्यादा आराम होगा। तो मैंने तो दूध में हल्दी जो है वो पका ली है। आप इस तरह से भी कर सकते हैं, क्योंकि मेरी बहन को और मेरी भतीजी को इसी तरह से खांसी हुआ करती थी, तो वो इसी तरह से हल्दी लिया करती थी, उन्हें काफ़ी आराम हो जाता था। तो
आप भी कर सकते हैं ये काम। चलिए फ्रेंड्स, अभी मैं करती हूँ वीडियो का एंड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना, और नीचे दिए हुए बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिए फिर फ्रेंड्स, बाय बाय।